जो कार्य मनुष्य नहीं करता वो काम ये बिल्ली करके दिखाएगी। बिल्ली जंगल के रास्ते नदी पर जाती है और मछलियाँ पकड़ती है। बिल्ली जंगल के रास्ते घर की तरफ जाती है, तभी रास्ते में सियार का बच्चा बिल्ली को मिलता है। बिल्ली बच्चे को लेकर घर ले आती है, बच्चे को मछलियाँ खिलाती है, साथ में सोती है, फुटबॉल खिलाती है। और तभी एक दिन बिल्ली नदी पर जाती है और चीता उसको मारने के लिए आगे बढ़ता है। तभी सियार आ जाता है और चीता से भिड़ जाता है और चीता को पराजित कर देता है।